मोहित मोबाइल सराफा बाजार। आधार कार्ड लाएं, मोबाइल ले जाएं। मोबाइल एवं LED टीवी फाइनेंस कराएं मात्र 5 मिनट में, सबसे कम रेट की गारंटी के साथ। 24 मार्च को विश्व टीबी दिवस मनाया जाता है। इसी को लेकर सागर बुंदेलखंड मेडिकल कॉलेज में टीबी से संबंधित एक संगोष्ठी आयोजित की गई। दरअसल कोरोना की वजह से पिछले 1 साल से टीबी से संक्रमित व्यक्ति स्वास्थ्य सेवाएं सही तरीके से नहीं ले पा रहे हैं और उनका इलाज भी सही ढंग से नहीं हो पा रहा है। इस संबंध में जानकारी देते हुए डॉक्टर तलहा साद ने बताया कि 2 हफ्ते से ज़्यादा अगर खांसी चल रही हो तो जल्द से जल्द मेडिकल कॉलेज में दिखाएं, जहां इसका पूरा इलाज और जांच मुफ्त में कराई जा सकती हैं। इस दौरान डॉक्टर तलहा साद ने कई और भी ज़रूरी बातें इस दौरान बताईं। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि पूर्व CMHO डॉक्टर IS ठाकुर थे, तो अध्यक्षता डीन डॉक्टर RS वर्मा ने की। इस दौरान कई डॉक्टर भी इस संगोष्ठी में शामिल। मैं डॉक्टर तलहा साद, विभाग अध्यक्ष एवं सह प्राध्यापक बुंदेलखंड गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज सागर में पदस्थ हूँ। आज 24 मार्च को टीबी दिवस मनाया जाया करता है। इसके लिए आप सभी लोगों को बधाई देना चाहूँगा। और आज जो ये टीबी दिवस है, इसको विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO ने इसका 2021 के लिए द क्लॉक इज टिकिंग इसके नाम से इसका ये रखा है आज का दिन। इसका तात्पर्य ये है कि तेजी से जो टीबी के मरीजों की संख्या बढ़ते चली जा रही है, उसके बारे में हम सभी लोगों का ध्यान आकर्षित करना। पिछले 1 साल से आप जैसा सभी लोग देख रहे हैं कि कोविड-19 कोरोना की महामारी के वजह से पूरे संसाधन अस्पताल के और पूरा सरकार की नज़र जो है सिर्फ और सिर्फ एक कोरोना की बीमारी पे ही चला गया है। कोरोना की महामारी के चपेट में हजारों हजार लोग आ गए हैं और इस वजह से सारे संसाधन टीबी को छोड़ करके और दूसरे अन्य सारी बीमारियों को छोड़ करके कोरोना में लगा दिए गए हैं। इससे बड़ी परेशानी वाली बात ये हुई है कि जो संसाधन टीबी में लगाए जाने थे वो उनसे पूरी तरह से अब ये कोरोना की तरफ बात चली गई है। टीबी के मरीजों तक अब हम लोगों को ये साल अपना ध्यान देने की ज़रूरत है। टीबी के मरीजों का बेहतर से बेहतर इलाज करना और जो टीबी के मरीज ढूंढने में पीछे रह गए हैं कोरोना की वजह से, उनको ढूंढकर बाहर निकालना। और जो सबसे ज़रूरी चीज़ ये है कि टीबी के मरीज़ जो कि दवाइयाँ नहीं ले पा रहे हैं कोरोना की वजह से, लॉकडाउन की वजह से, उन लोगों तक हम लोगों का पहुंचना बेहद ज़रूरी है। मेरा आप सभी से अनुरोध है कि आप सभी के आसपास जितने भी टीबी के मरीज़ हैं उनको आप उत्साहित करें कि वो जल्द से जल्द मेडिकल कॉलेज आकर ज़रूर से दिखलाएं और यहाँ पर हम सभी बेहतर से बेहतर सुविधाएं देने की कोशिश कर रहे हैं। और एक बहुत ज़रूरी चीज़ जो कि देखने वाली बात ये है कि कोरोना के महामारी की वजह से एक जो कि कोरोना को लेकर के एक छूत टाइप का एक उसके लिए एक भेदभाव जैसी बात जो आई है, ये काफ़ी लंबे समय से हम टीबी के मरीजों के साथ देखते आ रहे हैं। तो ये हमारा आप सभी से निवेदन है कि ना ही आप कोरोना के लिए किसी प्रकार का भेदभाव करें और ना ही टीबी के मरीजों से कोई प्रकार का भेदभाव करें, क्योंकि जब आप इस तरह का भेदभाव कर रहे होते हैं तो ज़्यादातर लोग अपनी इस बीमारी को छुपाने की कोशिश कर रहे होते हैं और बताते नहीं हैं। उनको लंबे समय से खांसी चल रही होती है लेकिन वो स्वास्थ्य सेवाएं का फ़ायदा नहीं उठाते हैं और अपनी बीमारी को छोटे जगहों पे ही जो कि इसके स्पेशलिस्ट नहीं हैं उनके पास ही दिखा करके किसी तरह से छोटी पुड़िया की दवाइयाँ लेने की कोशिश कर रहे होते हैं। मेरा आग्रह है कि आप उन सभी लोगों से ये ज़रूर बताएं कि मेडिकल कॉलेज में इसकी बेहतर से बेहतर सुविधाएं उपलब्ध हैं, जहां पर कि बेहतर जांचें और उनका संपूर्ण इलाज किया जा रहा है। टीबी के संबंध में जो सबसे ज़रूरी बात समझने की है वो है पक्का इलाज और पूरा इलाज।
पक्का इलाज का तात्पर्य ये है कि जो सही दवाइयां हैं, वो सही दवाइयां जो सरकारी अस्पताल से डॉट्स के नाम पे दी जा रही होती हैं, वो सही तरीके से पूरा कोर्स कंप्लीट करने की बात हो रही है, जो दवाइयां मुफ्त में उनको दी जा रही होती हैं। और दूसरी चीज हो रही होती है कंप्लीट इलाज, पूरा इलाज। पूरा इलाज का तात्पर्य ये है कि मरीज हमेशा कुछ दिन की दवाई खा रहा होता है और जैसे ही थोड़ा सा आराम पड़ता है वो दवाई छोड़ दे रहा होता है, और फिर जब उसकी तबीयत दोबारा खराब होती है तब वो भागा भागा फिरता है और वो दूसरी दवाई लेने की कोशिश कर रहा होता है। तो ऐसा नहीं करें, कृपया करके टीबी का पूरा इलाज और सही इलाज लेने की कोशिश करें। धन्यवाद। रोहित मोबाइल सराफा बाजार। आधार कार्ड लाएं, मोबाइल ले जाएं। मोबाइल एवं एलईडी टीवी फाइनेंस कराएं मात्र 5 मिनट में सबसे कम रेट की गारंटी के साथ। होम डिलीवरी सुविधा। रोहित मोबाइल, बड़ा बाजार। वीवो, ओप्पो, सैमसंग, नोकिया, एमआई, रियलमी सभी मोबाइलों की अनुपम श्रृंखला एवं रियलमी, एमआई, सैमसंग, टीसीएल कंपनी की एलईडी टीवी, मोबाइल चार्जर, ईयरफोन, टच गार्ड ग्लास, बैक कवर, ब्लूटूथ, साउंड, होम थिएटर, चार्जर, बैटरी, मोबाइल संबंधित सभी प्रकार की समस्याओं का समाधान, वो भी एक ही जगह पर। रोहित मोबाइल, रामप्याऊ के पास, सराफा बाजार, सागर, मध्य प्रदेश। हमारे नंबर हैं 9009205959, 88188158